बेकरी से ये एक चिकन क्लब सैंडविच 150 का मिलता है। लेट्स सी हाउ चीप एंड यमी वी कैन मेक इट एट होम। अराउंड 30 रुपीज़ में मेयोनीज़ और केचप को मिक्स करके सॉस प्रिपेयर कर ली। 20 रुपीज़ की वेजीज़ को कट कर लिया। अराउंड 30 रुपीज़ में ऑयल में एक अंडे को फ्राई कर लेंगे। 150 का चिकन लिया जिसमें ये मेंशन की हुई स्पाइसेस ऐड करेंगे, योगर्ट और ऑयल ऐड करेंगे। अब ये मैरिनेटेड चिकन एक पैन में ऐड करेंगे। 7 to 8 मिनट्स में चिकन अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। 80 रुपीज़ की ब्रेड को हल्का सा टोस्ट करके कॉर्नर्स को कट कर लिया। आप कुछ इस तरह से सैंडविचेस को असेंबल कर लेंगे। दूसरे सैंडविच को भी इसी तरह से प्रिपेयर कर लेना है। और यहाँ पे 7 to 8 सैंडविचेस रेडी हैं जस्ट इन 340 रुपीज़। वीडियो अच्छी लगे डू लाइक, कमेंट एंड शेयर।